कितनी बड़ी जिम्मेदारी हमारा देखो सबसे पहले एम ओ एस रेलवेज का मैं ऑफिस और पदवार संभाल रहा हूँ मैं इसके लिए देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हमारे होम मिनिस्टर साहब श्री अमित शाह जी हमारे पार्टी प्रेसिडेंट भी और मंत्री श्री नड्डा साहब और ख़ास तौर पे हमारे रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जी उनका मैं जहां थैंक्स करता हूँ आभार प्रकट करता हूँ और खास तौर पे हमारी रेलवे चेयरमैन मेंबर साहबान हमारे नजीव रेलवेज और सारी ऑफिसर साहबान की टीम जिन्होंने ये जिम्मेवारी सबके साथ बैठ के ही निभानी है और आज मुझे ऑफिस संभालने का जो मौका मिला है मैं आप खुद नहीं सारे देशवासियों को इस चीज़ की मुबारकबाद देता हूं बधाई देता हूं और जो एक रेलवे रेलवे मिनिस्ट्री ऐसी है जो आम से आम गरीब से वहां तक और मीडियम चाहे कोई अमीर से अमीर वहां तक जुड़ी हुई मिनिस्ट्री है और हम सब मिलके रेलवे सारी कर्मचारियों से लेके चाहे कोई फोर्थ क्लास हो चाहे चेयरमैनमैन तक एक टीम बना के हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं क्योंकि आज जमाना बहुत नया है और तेजी का जमाना है उस तरीके से हम कैसे अटपात इंटरनेशनल लेवल क्योंकि जितना बड़ा हमारा देश है मैं समझता हूं बहुत बड़ा उसमें चाहे वो पैसेंजर हो चाहे गुड्स ट्रेन हो उसमें बहुत बड़ा रोल है वो रेलवे का है और रेलवे ऐसी है जो 24 घंटे चाहे कोविड रहा कुछ रहा कभी ट्रेन और रेलवे महकमा कभी रुका नहीं तो उसे और गति देनी है और सारी रेलवे मिनिस्ट्री की टीम के साथ मिलके काम करना है जो और प्रधानमंत्री जी मोदी जी की जो गाइडेंस है उसके साथ इसे और मंत्री जी की गाइडेंस के साथ इसे आगे बढ़ाना है कितनी बड़ी जिम्मेदारी देखो सबसे पहले एम रेलवे रेलवेज क्या मैं ऑफिस और पदवार संभाल रहा हूँ मैं इसके लिए देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हमारे होम मिनिस्टर साहब श्री अमित शाह जी हमारे पार्टी प्रेसिडेंट भी और मंत्री श्री नड्डा साहब और ख़ास तौर पे हमारे रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जी उनका मैं जहां थैंक्स करता हूँ व्यक्त करता हूँ और खास तौर पे हमारी रेलवे चेयरमैन मेंबर साहबान हमारे डी रेलवे रेलवेज और सारे ऑफिसर साहबान की टीम जिन्होंने ये जुम्मेवारी सबके साथ बैठ के ही निभानी है और आज मुझे ऑफिस संभालने का जो मौका मिला है मैं आप खुद नहीं सारे देशवासियों को इस चीज़ की मुबारकबाद देता हूं बधाई देता हूं और जो एक रेलवे रेलवे मिनिस्ट्री ऐसी है जो आम से आम गरीब से वहां तक और मीडियम चाहे कोई अमीर से अमीर वहां तक जुड़ी हुई मिनिस्ट्री है और हम सब मिलकर रेलवे सारी कर्मचारियों से लेके चाहे कोई फोर्थ क्लास हो चाहे चेयरमैनमैन तक एक टीम बना के हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं क्योंकि आज जमाना बहुत नया है और तेजी का जमाना है उस तरीके से हम कैसे एट पार इंटरनेशनल लेवल क्योंकि जितना बड़ा हमारा देश है मैं समझता हूं बहुत बड़ा उसमें चाहे वो पैसेंजर हो चाहे गुड्स ट्रेन हो उसमें बहुत बड़ा रोल है वो रेलवे का है और रेलवे ऐसी है जो 24 घंटे चाहे कोविड रहा कुछ रहा कभी ट्रेन और रेलवे महकमा कभी रुका नहीं तो उसे और गति देनी है और सारी रेलवे मिनिस्ट्री की टीम के साथ मिलके काम करना है जो और प्रधानमंत्री जी मोदी जी की जो गाइडेंस है उसके साथ इसे और मंत्री जी की गाइडेंस के साथ इसे आगे बढ़ाना है